أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هزار لاکھوں کروڑوں درود نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور آپ کی آل پر جی دوستو شیخ الرابیدن سے ملک قدیم ایک مرتبہ پھر پنجاب چیمپئن جناب استاد عرفان عالم وڑائی صاحب اور استاد اعتزاز خان صاحب شکیل ولالہ صاحب شاہد اوان صاحب چھت یارانہ البہارہ ماشاء اللہ میں سمجھتا ہوں کہ پنجاب کا بہت بڑا نام کسی تعارف کا محتاج نہیں ماشاء اللہ جس طرح انہوں نے اس چھت سے ریکارڈ بنائے وہ ریکارڈ ہی ان کی پہچان بن چکے ہیں تو آج بھی دوستو ماشاء اللہ جس طرح جتنی تیز آج ہوا چلی یہاں پہ شیخوپورہ میں لیکن آج بھی کبوتر ماشاء اللہ شیخوپورہ میں شام کو ہی بیٹھے ہیں آج دوستو آج کی جو شیخوپورہ کی جو ڈیٹیل ہے وہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جس طرح آج موسم خراب ہوا ہے تو بہت ساری آج مس ایپ ہوئے ہیں بہت مس ایپ ہوئے ہیں اس طرح کے جن دوستوں کے میں سمجھتا ہوں کہ اوپر والی چھتیں تھیں وہ اب نیچے چلی گئی جو نیچے تھی وہ اوپر چلی گئی ہیں جتنے دوست مجھے سلام کہہ رہے ہیں جی تمام بھائیوں کو جی وعلیکم السلام قاسم برک صاحب پی ٹی آئی سے تو اور ساتھ ہیں جی جتنے دوست مجھے سلام کرے قاسم صاحب جی وعلیکم السلام کیسے ہیں جی نعیم بٹ صاحب وعلیکم السلام بہت شکریہ جی اور قاسم بھائی طبیعت سے ٹھیک ہے اچھا دوستو میں اپنی نشست کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ کے سوالوں کا اسلام کا جواب بھی دوں گا انشاءاللہ آج کی جو رپورٹ ہے وہ بھی آپ کے سامنے ابھی جس مقصد کے لیے اس چھت پہ میں آیا ہوں آج دوستو ماشاءاللہ بہت اچھی پرفارم کی ہے اس چھت نے میں تھوڑا سا لیٹ ہو گیا ہوں بچے آج دوستو میرا خیال آج 30 کلومیٹر پر کے جی کے پر کلومیٹر کے حساب سے آج شیخوپورہ میں ہوا کا ریکارڈ جو ہے وہ کیا گیا ہے لیکن دوستو اس کے باوجود بھی آج پھر بچے جو ہیں وہ شام کو بیٹھے ہیں بہت اچھا رزلٹ آیا ہے تو ماشاء اللہ یہاں پہ دوست بھی کافی جمے گفیر یہاں پہ جمع ہے ماشاء اللہ لوگوں کا ہجوم کافی ہے آج ماشاء اللہ اس چھت پہ بہت اچھی پرفارمنس آئی ہے تو پہلے تو میں آپ کو چھت کی تھوڑا سا ویو وہ میں آپ کو دکھاتا چلوں یہ دوستو دیکھیے ماشاء اللہ دوستوں سے گزارش ہے کہ ابھی میں بات چیت کا سلسلہ شروع کروں اس سے پہلے دوستوں ذرا ویڈیو کو شیئر کر دیجیے تاکہ دوست جو ہیں وہ زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو دیکھیں آج یہ دوستوں میں آپ کو بتاتا چلوں یہ وہ چھت کا مناظر ہے ماشاءاللہ جس چھت میں ماشاءاللہ کئی ریکارڈ جو ہے اپنے نام کیے ہیں جانیں گے دوستوں ابھی تھوڑی دیر بعد شکیل بلانا صاحب بہت شکریہ ملک بگی صاحب فاجی ذرا کرسی دینا ماشاء اللہ اپنی کرسی اسپیشل بناؤ ویلڈنگ کر کے اعتزاز بھائی آ جاؤ امر آ جاؤ امر بھائی آ جاؤ یہ جی ہزار روپیہ کا دے رہے ہو تم امر بھائی ماشاء اللہ یہ جی لائیو ویڈیو کا فائدہ ہو گیا جی نا والا صاحب کو مٹھائی کے لیے تضاد بھائی آ جاؤ جی جی سر آ جاؤ بھائی نا آ جاؤ کرسی تھی بھی آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ جی بھائی السلام علیکم ماشاء اللہ جی آج بہت اچھی پرفارمنس آئی ہے تھوڑا جہا بھائی اچھی ذرا تاکہ پہلے تھلے پہلے اس کو گھٹ گھنٹے ہولی ہولی سٹیپ بائی سٹیپ اوپر جا رہے ہو لوگ سٹیپ بائی سٹیپ اوپروں نیچے آتے تھی اتوں تھلے جا رہے ہو
ਹੋਣਾ ਹੁੰਦਾ ਬੰਦਾ ਫਿਰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਤੇ ਕਰਦਾ ਹੀ ਹੈ ਨਾ ਤਾਂ ਜੋ ਤਾਂ ਮਨਜ਼ੂਰ ਹੋਵੇ ਹੁਣ ਨਾ ਉਹ ਪਹਿਲੀ ਫਿਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਸੀ 19 ਨੰਬਰ ਤੇ ਸੀ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੂਸਰੀ ਫਿਰਤ ਵਿੱਚ ਫਿਰ 13ਵੇਂ ਤੇ ਪਰਸੋਂ 10ਵੇਂ ਤੇ ਤੇ ਅੱਜ ਫਿਲਹਾਲ ਤਾਂ ਦੂਸਰੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਜੀ ਅਜੇ ਪਤਾ ਕੋਈ ਲੋਕ ਦੋ ਸਾਰੇ ਕਬੂਤਰ ਅਜੇ ਉੱਪਰ ਉੱਡ ਰਹੇ ਨੇ ਪਹਿਲੇ 3-4 ਨੰਬਰਾਂ ਦੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਚੱਲੇ ਨੇ ਪਰਿੰਦੇ ਕੱਲ੍ਹ ਇੱਕ ਪਰਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡਾ ਬੈਠਾ ਮੇਰਾ ਕੱਲ੍ਹ ਅੱਛਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ 63 ਘੰਟੇ ਅੱਜ ਦੀ ਬੈਸਟ ਐਵਰੇਜ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੀ ਹੋਈ ਅਮਰਾਨ 61 ਘੰਟੇ ਨੇ ਅਮਰਾਨ ਬੱਟੂ ਨਹੀਂ 62 ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ 63 ਨੇ ਅੱਛਾ ਜੀ ਅੱਛਾ ਤੀਸਰੀ ਪੜਕੀ 63 ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ 6 ਪਰਿੰਦੋ ਕੇ ਸਾਥ ਜੀ ਯੇ ਜੀ ਰਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਹੈ ਜੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਪਰਿੰਦੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਅੱਜ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਤਜ਼ਾਜ਼ ਭਾਈ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੈਂ ਤੁਕੀਰ ਭਾਈ ਨੇ ਮੈਂ ਰਾਬਤੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀ ਮੈਂ 2 ਵਜੇ ਰਾਬਤਾ ਕੀਤਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਮਲਕ ਸਾਹਿਬ ਥੱਲੇ ਨੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਆਉਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਪੈਣੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੀਚੇ ਨੇ ਅਤੇ ਫਿਰ 4 ਵਜੇ ਤੱਕ ਜਦੋਂ ਨਾਨਾ ਲਿਖਾਇਆ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤਾਂ ਐਵੇਂ ਕਰਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅੱਜ ਵੇਖਣ ਵਿੱਚ ਹਵਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਤੇਜ਼ ਸੀ ਅਤੇ ਅੱਜ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਅਨਬਿਲੀਵਡ ਪਰਫਾਰਮੈਂਸ ਵੀ ਦਿਖਾਈ ਹੈ ਬੱਚੇ ਥੱਕੇ ਵੀ ਹੋਣੇ ਨੇ ਚੌਥੀ ਪ੍ਰਵਾਸ ਸੀ ਅੱਜ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲ ਕੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਇਸ ਬਾਰੇ 'ਚ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਅੱਜ ਤਾਂ ਹਵਾ ਬਹੁਤ ਤੇਜ਼ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦਾ ਬੜਾ ਸ਼ੁਕਰ ਬੜਾ ਕਰਮ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕਿ ਵੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਇੰਨੇ 6 ਘੰਟੇ ਬਣਾਏ ਜੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਮਤਲਬ ਕਿ ਸਾਡੀ ਉਮੀਦ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉੜ ਕੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਇੰਨੀ ਤੇਜ਼ ਹਵਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੱਜ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਹਵਾ ਤੁਹਾਡੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲ ਰਿਕਾਰਡ ਹੋਈ ਹੋਈ ਰਿਕਾਰਡ ਮੇ ਹਰ 31 ਜਾਂ 32 ਤਕਰੀਬਨ ਇਤਨੀ ਹੈ ਜੀ 31 ਜਾਂ 32 ਪਰ ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਕੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਸਹੀ ਸਵੇਰ ਬੱਚੇ ਬੰਦ ਹੋ ਗਏ ਸਨ ਤੁਹਾਡੇ ਨਹੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਾਹਮਣੇ ਜੀ ਸਵੇਰ ਸੀ ਮਤਲਬ ਕਿ ਪਾਸ ਹੀ ਰਹੇ ਜੀ ਛੱਤ ਬੰਦ ਨਹੀਂ ਹੋਏ ਬਿਲਕੁਲ ਵੀ ਬੰਦ ਨਹੀਂ ਅੱਜ ਵੇਖਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉੱਪਰ ਵਾਲੀਆਂ ਛੱਤਾਂ ਸਨ ਉਹ ਜ਼ਰਾ ਥੱਲੇ ਚਲੀਆਂ ਗਈਆਂ ਨੇ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਅਤੇ ਨੀਚੇ ਵਾਲੀਆਂ ਜ਼ਰਾ ਉੱਪਰ ਆ ਗਈਆਂ ਨੇ ਬਸ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦਾ ਜੋ ਹੁਕਮ ਹੋਏ ਜੀ ਨਹੀਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬੜੀ ਅੱਛੀ ਪਰਫਾਰਮੈਂਸ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਸਮਝਣਾ ਕਿ ਜਿਸ ਤਿਆਰੀ 'ਚ ਤੁਹਾਡੇ ਆਏ ਨੇ ਹਾਲਾਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਫਿਰਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੱਚੇ ਥਕਾਵਟ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦੇ ਨੇ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਲੇਕਿਨ ਹਮਾਰੇ ਦੋ ਫੜਕੋ ਅੰਦਰ ਦੋ ਬੱਚੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਨਾ ਬੈਠੇ ਇੱਕ ਇੱਕ ਬੱਚੇ ਮਤਲਬ ਕਿ 6-6 ਬੈਠੇ ਹੈ ਸਾਥ ਨਹੀਂ ਪੂਰੇ ਹੋਏ ਸਾਥ ਨਹੀਂ ਪੂਰੇ ਹੋਏ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਅੱਛਾ ਇਤਜ਼ਾਜ਼ ਭਾਈ ਆਪਕੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਖਲੀਫਾ ਨਵੀਦ ਸਾਹਿਬ ਕੇ ਸਾਥ ਜੀ ਜੀ ਉਸਕੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਸੀ ਰਿਪੋਰਟ ਦਿੰਦੇ ਦੋਸਤ ਕਾਫੀ ਪੁੱਛ ਰਹੇ ਹੈ ਖਲੀਫਾ ਨਵੀਦ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਖਲੀਫਾ ਸਾਹਿਬ ਸੇ ਜੋਨ ਸੀ ਪਿੱਛੇ 3 ਫੜਕੇ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਉਨਮੇ ਹਮ 3 ਮਤਲਬ ਕਿ ਐਵਰੇਜ ਜੀਤੇ ਹੈ ਔਰ 2 ਹਿੱਟ ਜੀਤੇ ਹੈ ਜੀ ਔਰ ਤਕਰੀਬਨ 9 ਜਾਂ 10 ਪਰ ਸਹੀ ਕਨਫਰਮ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਤਨੇ ਹੀ ਹੈ ਜਾਂ 9 ਜਾਂ 10 ਹੈ ਜੀ ਉਹ ਪਰ ਜੀਤੇ ਹਮ ਜੀ ਉਸੇ ਔਰ ਆਜ ਜੋਨ ਸਾਹਿਬ ਉਹ ਅਭੀ ਤੱਕ ਤੋਂ ਹਿੱਟ ਵੀ ਜੀਤੇ ਹੈ ਜੀ ਐਵਰੇਜ ਵੀ ਜੀਤੇ ਹੈ ਔਰ ਸਾਰੇ ਪਰ ਵੀ ਜੀਤੇ ਹੈ ਜੀ ਉਸੇ ਮੁਕੰਮਲ ਆਜ ਕੇ ਮੁਕੰਮਲ ਜੀ ਜੀ ਸਹੀ ਅੱਛਾ ਇਹ ਬਾਜ਼ੀ ਆਪਕੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੱਗੀ ਹੈ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਕੇ ਵੋ ਸੈਟਅਪ ਹੈ ਵੋ ਕਿਹਾ ਨਾ 7 ਫੜਕੇ ਉਨਕੇ ਸਾਥ ਸਾਥ ਮੇ 4 ਐਵਰੇਜ ਔਰ 4 ਮਤਲਬ ਕਿ ਹਿੱਟ ਹੈ ਜੀ ਅੱਛਾ ਪਰ ਸੇ ਪਰ ਹੈ ਅੱਛਾ 4 ਮੇ ਸੇ ਆਪਨੇ ਕਿਤਨੀ ਜੀਤ ਲਈ 7 ਮੇ ਸੇ ਜੀ ਐਵਰੇਜ 4 ਹੀ ਜੀਤ ਗਏ ਜੀ ਇਸ ਟਾਈਮ ਅੱਛਾ ਔਰ ਹਿੱਟ ਜੋਨ ਸੀ ਕੋ 3 ਜੀ ਹਿੱਟ 3 ਆ ਅਭੀ ਹਿੱਟ ਕੀ ਬਾਜ਼ੀ ਰਹਿ ਗਈ ਜੀ ਇੱਕ ਬਾਜ਼ੀ ਹਿੱਟ ਕੀ ਰਹਿ ਗਈ ਸਹੀ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬੜੇ ਅੱਛੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਔਰ ਕਿਸੇ ਘਰ ਕੇ ਸਾਥ ਮੁਕਾਬਲੇ ਇਸ ਵਕਤ ਚੱਲ ਰਹੇ ਜੀ ਹਮਾਰੇ ਹੈ ਜੀ ਚੌਧਰੀ ਜਵੇਸ਼ ਅਮਰੇਜ਼ ਜੀ ਅੱਛਾ ਰਾਜਾ ਇਫਤਖਾਰ ਕਾਕਾ ਸਾਹਿਬ ਕੇ ਸ਼ਗਿਰਦ ਜੀ ਉਨਕੇ ਸਾਥ ਹੈ ਜੀ ਹਾਂ ਹਾਂ ਉਨਸੇ ਹਮ ਕਾਫੀ ਲੀਡ ਸੇ ਹੈ ਅੱਛਾ ਔਰ ਇਸਮਾਇਲ ਟੋਨੀ ਸਾਹਿਬ ਹੈ ਜੀ ਜਿਹੜਾ ਵਾਲਾ ਉਨਸੇ ਵੀ ਹਮਾਰੀ ਅੱਛੀ ਲੀਡ ਹੈ ਜੀ ਔਰ ਇੱਕ ਹੈ ਜੀ ਰਾਣਾ ਜਹਾਂਗੀਰ ਕਾਮੋ ਕੀ ਸੇ ਜੀ ਹਾਂ ਜੀ ਹਮ ਪਿੱਛੇ ਹੈ ਜੀ ਜਹਾਂਗੀਰ ਸਾਹਿਬ ਸੇ ਪਿੱਛੇ ਹੈ ਜੀ ਜੀ ਔਰ ਟੋਨੀ ਸਾਹਿਬ ਹੈ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਗੁਜਰਾਂ ਵਾਲਾ ਸੇ ਜੀ ਜੀ ਉਨਸੇ ਆ ਕੇ ਉਨਕੇ ਕੀ ਆਪਕੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੀ ਲਗੇ ਹੈ ਆਪਕੇ ਬਾਜ਼ੀ 5 ਦਿਨ ਕੀ ਐਵਰੇਜ ਜੀ ਬਾਕੀ ਸਭ ਕੇ ਸਾਥ ਬਾਕੀ ਜੋ ਸੇ 3 ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਨ ਕੇ ਸਾਥ 5 ਦਿਨ ਕੀ ਐਵਰੇਜ ਲਗੀ ਟੋਟਲ ਐਵਰੇਜ ਹੈ ਜੀ ਟੋਟਲ
तो कितने घंटे इस वक्त आप उनके ऊपर हैं? कंफर्म नहीं पता, लेकिन तकरीबन जो सा तीसरी फड़क के अंदर थे ना जी, वो तकरीबन 15 से 16 घंटे थे टोनी साहब से आगे थे। अच्छा, इस्माइल टोनी साहब से। हाँ जी, सलाम अलैकुम। और जो उनसे थे राजा साहब के शिगिर जी, ज्वेश अमरेज जी, उनसे हम तकरीबन 70 के घंटे के करीब करीब हम आगे थे जी। सही, माशाल्लाह, बहुत अच्छी परफॉर्मेंस रही है। अच्छा आमिर भाई, उस्ताद होने का थकी थकी गल कर थके। अच्छा आया अमर भाई। अच्छा अमर भाई, शेखूपुरा का लोगों को कहा जाता कि अक्सर दोस्त कहते हैं कि जी शेखूपुरा मौसम का बहुत फायदा है, तुम शेखूपुरा के मौसम किस तरह देखते हो? यह तुम इन फिर गल कर लैवल मौसम है जी, इन्हें कोई मौसम का तो फायदा कौन नहीं है जी। एक पास लाहौर, एक पास फैसलाबाद, मिड विच शेखूपुरा, तकरीबन तकरीबन फैसलाबाद और लाहौर और गुजरांवाला और ननकाना साहब के दरम्यान सेम, इट तकरीबन सेम मौसम है। वे पोल्यूशन भी तकरीबन तकरीबन बराबर ही है, नमी भी कोई साढ़े को, इतने कोई दरिया भी कोई है कि थले कोई दरिया चलता है या कोई मसला है। ये तो वैसे भी मेरे समझ नहीं आया कि मौसम जरा बंदा कहे कि शेखूपुरे का मौसम जरा है बाकिया नालों नरम है। नहीं, शेखूपुरे का मौसम आम रूटीन है, लोग जिते भी तुम गौर करोगे दर्जा हरारत देखोगे तो गर्मियों के 43-44, अगर लाहौर का तो 43-44-45 तक सारा शेखूपुरे का हो जाता, अक्सर हो जाता, लाहौर नाल एक दर्जा हरारत साडा ज़्यादा हो जाता। सही, ये तो नहीं है कोई गल। अच्छा असं चार दिन की दिन के टैंपरेचर की गल करिए, चौं दिन एक मौसम मिले? नहीं, मौसम तो एक दिन गर्म मौसम से, एक दिन बहुत ठंडा मौसम से। पहले दिन मुनसफ जे साडे सन, जे साडे आए सन, उन्होंने उत्तर चादर लई हुई सी। अच्छा, और चादर लई उन्होंने मोहर लाइया ने, तो दूसरा दिन तकरीबन ठीक आया सी। और अज का दिन तो सारे को पता है कि हवा के फुल हवा सी, हनेरी वाली हवा सी, और लोगों का तो बहुत ज़्यादा जो कबूतर ने पता है कि थलो नीचे आके भी कटे भी गए हुए हैं, जिन्हों का मसला चलता पाया। मोहतरम, कोई कबूतरबाजी का तलक यानी कि मौसम से भी है कि अक्सर कह दें यार अज परवाज बहुत करेंगे या कबूतर नहीं आए उपरों? देखो कबूतर का जोड़ा है ना, ये टैंपरेचर लैवल अगर उपर होएगा ना तो कबूतर ज़्यादा अच्छी प्रवास कर देंगे, ये पक्की गल है। लेकिन बाहर लोग जो अजक दवाइया शवाइया कैमिकल मेडिकल वगैरह वाले लोग ने, उन्होंने वास्ते तो फिर जो थोड़ी जी नमी आती है वो जो फिर कैप्सूल लगाते हैं तो उन्होंने कबूतर स्टीराइड होकर ज़्यादा उड़ते हैं जो नमी आती है। लेकिन जो मौसम गर्मी का मौसम आता ना, उदो फिर अच्छे परिंदे और मेहनत और कीमियागरी जी अच्छी है वही काम करती है जी। और अल्लाह करीम की सब तो पहले अल्लाह करीम की रहमत होती है, फिर ही फतह आती है, उस तरह हो ही नहीं सकता। नहीं माशाल्लाह, हूँ पोजिशन चल दी माशाल्लाह, जिस तरह तुम आए ने चौथी पांच फिरतान ने समर्था पंजाब दी साढ़े शेखूपुरे द भी, तो क्या कोई जो मेडिसन वाला उस्ताद है, मेडिसन वाला उस्ताद है कि क्या इन्हें भी अच्छा परफॉर्म कर सकता है? जिहड़ा मौसम चलता पिया इहदे विच लक ए वे कि जिंदे कबूतर बैठ गए, चाहे वह मेडिकल है तो चाहे नॉन मेडिकल है, मतलब चाहे कोई देसी तरीके नाल उड़ा रहा है चाहे कोई मेडिकल नाल उड़ा रहा, तो जिवें लक चलती है मगरों तो बाद जो चलती है ना उदों तो किस्मत चलती है बैठ जाते हैं। सही। अच्छा अक्सर दोस्त कहते हैं कि जो अच्छे उस्ताद जो कहते जी कि असल कीमियागिरी उस्ताद की जी है ना वो कबूतर बैठने तो बाद शुरू होती है, सामने ही है जी कि पहले दिन की परफॉर्मेंस देखी है कबूतरां दी, उस तो बाद दूसरे दिन का भी सामने रिजल्ट है, कबूतर नहीं बैठा, तीसरे दिन का सामने रिजल्ट है, और अज का भी रिजल्ट सामने में सारे दे, तो अच्छी कीमियागरी अच्छी जिन्हें कबूतर आए न अच्छा लैवल च कर लिया, बराबर कर लिया, और जिन्हों कहने असी पूरा कर लिया कबूतर, तो अल्लाह की रहमत फिर कबूतर उड़ जाता जी, बहुत अच्छा उड़ जाता। सही, उस्ताद सलीम साहब ने जी कमालिया तो सलाम कह रहे ने, सलाम जी मोहतरम, ते और इरफान जट साहब ने मानाले तो जानते हो तुसी जट साहब, वो भी तुहानू मुबारकबाद दे रहे ने जी, बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया जी।
अच्छा लोग ना कुछ देखने समझो कि तरस गए सन कि कहते सन कि माशाल्लाह जिस तरह इन्हों का रिकॉर्ड पिछला अच्छा रहा है उस तरह जरा ना उन्होंने वेखन वास्ते माशाल्लाह लोग जोड़े सन ना मैंने कहते अदीम भाई यार बहारा छत का की बनया तो बड़ा अच्छा लगा अजय माशाल्लाह बहुत अच्छा रिजल्ट आया तो मुकाबले भी अच्छे चलन दे ने तो परसों थोड़ा की माइंड है परसों खेलेंगे जी इंशाल्लाह ताला फ्रंटफुट तो खेलेंगे अल्लाह ताला रहमत करे इंशाल्लाह और पूरा बन के खेलेंगे पूरा बन के खेलेंगे इंशाल्लाह ताला अल्लाह की रहमत ना लास्ट डे है जी अप डाउन तो होता रहता ना अज काफ़ी छत्त जिहड़ियां पहले दिन पहले नंबर से सन दूसरे दिन दूसरे नंबर से सन अज वो बहुत पिछे चले गई जिन्हें थल्यों छत्त निकल के उपर आ गई ने अच्छी परफॉर्मेंस है उन्होंने गुड लक भी है अल्लाह करीम की रहमत भी है और अच्छी कीमिया करी भी है परिंदे भी अच्छे ने और उन्होंने उस्ताद भी अच्छे ने बेहतरीन अच्छा ये जो मुकाबला चल रहा परसों पाँच दिन बाद भी माशाल्लाह को पाँच छः छत्त ने एक बराबर आ गई ने गेम च कैसा ट्विस्ट आएगा लगाने वाले को मिलेगा जी हाँ जिसने पूरा जोरों शोर से किली नप दी वो ठीक हो जाएगा इंशाल्लाह ताला अल्लाह की रहमत के साथ सही तो अच्छा आमिर भाई कोई इधर ना परसों मौसम गर्म हो जाता है फॉर एग्जाम्पल देखो ना अगे पहले दिन तकरीबन ऐसे 31-32 यकदम 33-34 तक भी चला गया टेंपरेचर तो यकदम अज हवा भी चली चार दिन मुख्तलिफ मौसम रहा अगर मौसम गर्म हो जाता है कोई परिंदे फिर भी थोड़े शाम बैठे अल्लाह करीम की रहमत नाल जी इंशाल्लाह बैठे माशाल्लाह शेखुपुरा की कबूतरबाजी है कि असं देखते आने कि माशाल्लाह जिहड़ा भी चेहरा इतों जितता है साडा शेखुपुरा या ननकाना साहब का टूरनामेंट जिहड़ा जितता वो चेहरा पंजाब दे विच आ रहा है ये साडी कबूतरबाजी फर्क है या कि परिंदियां च फर्क है देखो इस तरह है कि जो शेखुपुरा के खिलाड़ी ने ना ननकाना साहब के हो गया शेखुपुरा के हो गया ये ज़्यादा पार्टीसपेशन कर रहे हैं पार्टीसपेट ज़्यादा कर रहे हैं तो देखो कि हर टूरनामेंट शेखुपुरा के 2-3-4 खिलाड़ी है ने और पिछों मेहनत करके आते हैं पता होंगे कि असी पंजाब लैवल पर खेलना और इन्हों के परिंदे जड़े ने पहले परिंदियों की रख पाली बहुत अच्छी है फिर रकीमिया गरी माशाला सारे जितने भी उसाद कराम ने बड़े जबरदस्त अपनी अपनी जगह से पूरे मोहतरम और मोहतबर ने जी और वो बड़ी अच्छी और एक गल होर कि तुम ये देख लो कि 3 साल तो बिल्कुल डिस्ट्रिक्ट शेखुपुरा माशाल्लाह बिल्कुल एक कबूतर परवरी एक नमाया हैसीयत रख रहा चाहे कोई भी छत है साड़ी छत है साढ़े हरीफ साहबान ने उन्होंने छत है किसी किस्म की कोई भी छत है माशाल्लाह असं उन्होंने भी अप्रीशिएट करने जिन्होंने देखो जितना एक ने सारा जितने जाना है खेलते सारे जितने वास्ते ने लेकिन गुड लक होंगी है हर बंद की अपनी किस्मत है और अपनी किस्मत अजमाते ने अच्छे परिंदे ने अच्छी रख पाली है अच्छी कीमिया करिए ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਯਾਰ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਸ਼ੇਖੂਪੁਰਾ ਦਾ ਕੋਈ ਚਿਹਰਾ ਅੱਗੇ ਆ ਰਿਹਾ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਿਹਰੇ ਸਾਡੇ ਸ਼ੇਖੂਪੁਰਾ ਦੇ ਅੱਗੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਪਿੱਛੇ ਕੱਪ ਆਏ ਨੇ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਸ਼ੇਖੂਪੁਰਾ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਅੱਗੇ ਆਏ ਨੇ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆਏ ਜੀ ਉਸ ਤੋਂ ਪਿੱਛੇ ਵੀ ਚੱਲ ਜਾਓ ਨਨਕਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਲਓ ਤਾਂ ਕੱਲ੍ਹ ਜੋ 5 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਬਣਦਾ ਪਿਆ ਸ਼ੇਖੂਪੁਰਾ ਦਾ ਇੱਕ ਹਿੱਸਾ ਸੀ ਤਹਿਸੀਲ ਸੀ ਉੱਥੋਂ ਦੇ ਮਿੰਨੀ ਪੰਜਾਬ ਵੀ ਸਾਡੇ ਸ਼ੇਖੂਪੁਰਾ ਦੇ ਲੋਕਾਂ 'ਚ ਜਿੱਤਿਆ ਹੈ ਨਨਕਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸ਼ੇਖੂਪੁਰਾ ਅਤੇ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਇਸ ਦਫ਼ਾ ਵੀ ਬੜੀ ਅੱਛੀ ਕਬੂਤਰ ਪਰਵਰੀ ਹੈਗੀ ਔਰ ਬੜੀ ਅੱਛੀ ਕਬੂਤਰ ਗਰੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਔਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਰਹਿਮਤ ਕਰੇਗਾ ਔਰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋਰ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਜੇ ਸ਼ੇਖੂਪੁਰੇ ਦੀ ਕਬੂਤਰ ਹੈ ਗਰੀ ਹੈ ਨਾ ਕਬੂਤਰਬਾਜ਼ੀ ਤੋਂ ਹਟ ਗਏ ਨੇ ਸਹੀ ਸਾਡੇ ਸ਼ੇਖਪੁਰ ਦੇ ਸ਼ੌਕੀਨ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਹੁਣ ਕਬੂਤਰ ਪਰਵਰੀ ਵਾਲੇ ਦਾ ਧਿਆਨ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਗਿਆ ਜਦੋਂ ਕਬੂਤਰ ਪਰਵਰ ਬਣ ਜਾਣਾ ਨਾ ਫਿਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਦੀ ਬੜੀ ਰਹਿਮਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਚਲੀਏ ਜ਼ਰਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸ਼ੌਕ ਕਰਵਾ ਦਈਏ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਅਤੇ ਨਾਲੇ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸੋ ਕਬੂਤਰ ਬਾਜ਼ੀ ਅਤੇ ਕਬੂਤਰ ਗਿਰੀ ਜਿਹੜੀ ਲਫ਼ਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਬੋਲਿਆ ਇਹਨਾਂ ਦੋਵਾਂ 'ਚ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਜ਼ਰਾ ਪਾਣੀ ਛਾਣੀ ਦੇ ਰਿਹਾ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਉਹ ਜ਼ਰਾ ਅੱਛਾ ਚਲੋ ਪਹਿਲੇ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਜ਼ਰਾ ਇੱਧਰ ਆਓ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਮੋਢਿਆਂ 'ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਗੁਲਾਬ ਜਾਮਨ ਕਲਰ ਲਗਾਇਆ ਹੈ ਅਸੀਂ ਜੀ ਆਪਣਾ ਸੈਟਅਪ ਬਣਾਏ ਹੋਏ ਨੇ ਜੀ ਅੱਛਾ ਕਿ ਇਹ ਸੈੱਟ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਅਸੂ 'ਚ ਆਏਗਾ ਅੱਛਾ ਇਹ ਸੈੱਟ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਜੇਠ 'ਚ ਆਏਗਾ ਇਹ ਜੇਠ ਵਾਲਾ ਸੈੱਟ ਹੈ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਸਲ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਵਿਸਾਖ ਵਾਲੇ ਕਬੂਤਰ ਨੇ ਉਹ ਅਲੱਦਾ ਕੀਤੇ ਨੇ ਕਬੂਤਰੀਆਂ ਅਲੱਦਾ ਨੇ ਕਬੂਤਰ ਅਲੱਦਾ ਨੇ ਸਹੀ ਔਰ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਉੱਪਰ ਛੱਤੇ ਬੱਚੇ ਆਉਂਦੇ ਉੱਥੇ ਨੇ ਕੁਝ ਬੱਚੇ ਇਸ ਪਾਸੇ ਨੇ ਕੁਝ ਬੱਚੇ ਇਸ ਸਾਈਡ ਤੇ ਨੇ ਅੱਜ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਲਰ ਲੱਗਿਆ ਹੈ ਪਿੱਛੇ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਤਿਆਰ ਫੌਜੀ ਨੇ ਉਹ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਬੈਕਅਪ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਫੌਜ ਤਿਆਰ ਹੈ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਹੀ ਹੋ ਗਿਆ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅੱਛਾ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਮਾਦੀਆਂ ਨੇ ਨਾਰੀ ਨੇ ਮਿਕਸ ਨੇ ਇਹ ਮਾਦੀਆਂ ਨੇ ਇਹ ਸਿਰ ਮਾਦੀਆਂ ਨੇ ਜੀ ਮਾਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ
ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਵਸਾਖ ਦੀਆਂ ਵੀ ਬਾਜ਼ੀਆਂ ਨੇ ਜੀ ਹੈ ਨੇ ਕਾਫੀ ਅਣਬਣ ਦੀਆਂ ਨੇ ਅਣਬਣ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੀ ਬਸ ਨਹੀਂ ਅਣਬਣ ਯਾਨੀ ਕਿ ਕਾਂਟੇਦਾਰ ਮੁਕਾਬਲੇ ਕਾਂਟੇਦਾਰ ਮੁਕਾਬਲੇ ਹੋਣਗੇ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਅਣਬਣ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਜਿਸਦੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਹੋਏਗੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਬਾਜ਼ੀ ਖੇਲ ਗੇਮ ਕਰੋਗੇ ਨਾ ਅਗਰ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੇਮ ਤਾਂ ਹੋ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ ਨਾ ਉਹ ਤਾਂ ਇਖਤਲਾਫਾਤ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਔਰ ਸਾਡੇ ਸ਼ੇਖਪੁਰਾ ਦੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਜਿਹੜੀ ਖੂਬੀ ਇਹ ਵੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਇੱਥੇ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਗਰੁੱਪ ਹੈ ਵਾਂ ਸਾਡਾ ਆਪਸ 'ਚ ਉੱਠਣ ਬੈਠਣ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਹੈ ਖੁਸ਼ੀ ਗਮੀ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਦੀਆਂ ਸ਼ਾਦੀਆਂ 'ਤੇ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਪੋਤਗੀਆਂ 'ਤੇ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਬੈਠ ਕੇ ਬਹੁਤ ਗੱਪਾਂ ਹਾਂਦੇ ਹਾਂ ਮਤਲਬ ਕਿ ਬੜੀਆਂ ਗੱਪਾਂ ਲਗਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡਾ ਫਿਰ ਮੁਕਾਬਲੇ ਵੀ ਤੈਅ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਸਹੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਹਾਂਜੀ ਅੱਛਾ ਮੁਕਾਬਲੇ ਵੀ ਇੱਥੇ ਬੜੇ ਕਾਂਟੇਦਾਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਸਭ ਤੋਂ ਬੜੇ ਪੰਜਾਬ ਨਾਲੋਂ ਵੈਸੇ ਹੀ ਮੁਖਤਲਫ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਡੇਲੀ ਜਿਹੜਾ ਮਰਜ਼ੀ ਬੱਚਾ ਪਾਉਣ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਹੁਣ ਤਾਂ ਬੜਾ ਲੈਵਲ ਦੇ ਉੱਪਰ ਸ਼ੌਕ ਚਲਾ ਗਿਆ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਸ਼ੇਖਪੁਰਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਔਰ ਬੜੇ ਬੜੇ ਅੱਛੇ ਸ਼ੌਕੀਨ ਜੇ ਹਜ਼ਰਾਤ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆ ਕੇ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਸ਼ੇਖਪੁਰਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਮੁਕਾਮੀ ਲੋਕ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਛੱਤਾਂ 'ਤੇ ਆ ਕੇ ਸ਼ੌਕ ਕਰਦੇ ਪਏ ਸਹੀ ਅੱਛਾ ਚਲੀਏ ਬੱਚਿਆਂ ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਬੱਚੇ ਉੜੇ ਨੇ ਉਹ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੇ ਨੇ ਬੱਚੇ आइए दोस्तों हम आपको चैंपियन बच्चों का शौक करवाने लगे हैं तो दोस्तों से गुजारिश है ज़रा वीडियो को शेयर कर लीजिए ये पहले दो बच्चे उड़े हैं अच्छा पहले दो हैं हाँ जी जी तीसरा नहीं है ये वो तैयारी में है जी ये बच्चा इस सुबह जल्दी बैठ गया था 9 बजे जी अच्छा ये बच्चा बैठा था 3 बजे जी 2:00 तो मेरा 55 या 56 मिनट ये भी खान साहब के घर गया जी अमर भाई के जी कोहिनूर ब्रीड कोहिनूर है जी इसमें सियालकोटी टच लग रहा है ये है ही सारा है ही सारा सियालकोटी जरा बच्चे को पकड़िए जरा दोस्तों से ये खान साहब से कॉल करिए आने ने ये दोस्तों अभी हम आपको दिखाते हैं कि अक्सर दोस्त कह देते हैं कि सियालकोटी जो है वो नहीं अच्छा है लेकिन यहाँ पे माशाल्लाह शेखुपुरा का टेम्परेचर भी 49-50 तक भी चला जाता है तो फिर भी यहाँ पे परफॉर्म करें मोहम्मद मरगूब साहब जी इंडिया से मेरे साथ हैं और सदा जट साहब जी अस्सलाम वालेकुम अफजाल अहमद साहब जी बहुत शुक्रिया जी और जावेद बलोच साहब और जितने भी दोस्त सलाम करें काशिफ एंजल साहब और इरफान जाट साहब जी बहुत शुक्रिया जितने दोस्त मुझे कमेंट कर रहे हैं और देख रहे हैं जी तमाम दोस्तों भाइयों को मैं शुक्रगुजार हूं और तमाम दोस्तों को वेलकम करता हूं अपने पेज पे ये दोस्तों शौक कीजिए माशाल्लाह अच्छा खान आजम इसके ज़रा मुझे बताएं कि इसकी पहली फिरते हैं जो पहली 4 परवाज़ें हैं 3 परवाज़ें हैं जी जी चौथी तो आज थी ना जी जी पहली 3 परवाज़ों में क्या रिजल्ट रहा ये भजन पहली परवाज़ में ये बैठी थी 5:15 आखिरी और दूसरी परवाज़ में ये बैठी थी 5:45 जी 5:45 जी तीसरी परवाज़ में फिर बैठी है तकरीबन 5:30 जी और आज ये बैठी है तकरीबन 2-4 मिनट कम 3 बजे जी माशाल्लाह यानी कि आज भी अगर कहले कंपैरिजन करें जी जी तो शाम की परवाज़ है जी क्योंकि जितना जोर हुआ है जी ये 200 शौक कीजिए सियालकोटी ब्लड लाइन है जो क्रॉस में जनाब उस्ताद अमर हयात खान साहब हैं उन्होंने जनाब इसको मेंटेन किया तैयार किया है अच्छा खान आजम होता ही है ना कि इंसान के माइंड में होता है कि आजकल टैडियों का दौर है टैडी अच्छा कबूतर है टैडी ये नहीं है कि टैडी नहीं नहीं वैसे मैं कह रहा हूँ कि लोगों का रुझान अब तकरीबन चेंज हो रहा है अब जो पहले वाले कबूतर हैं देसी कबूतर उसकी तरफ जा रहा है वो प्यारों से निकल गया ना अब लंबी बाजी हो गई आपको उड़ान में आपने 11 वाला कप भी खेलना है 5 वाला भी खेलना है हमने 7 वाला भी खेलना है और उसमें जो है ना मेरे अपने नज़रिए के मुताबिक जब हम उसमें सियालकोटी टच देते हैं या कोई और जोधपुरी टच देते हैं तो माशाल्लाह मासी वाला टच देते हैं तो बहुत अच्छे कबूतर बन जाते हैं यानी कि सभी वही हैं नहीं कबूतर तो सारे अच्छे होते हैं यानी कि बाज़ का तो ये होता ना कि एक उस्ताद है उसके पास टैडी सारे अच्छे उड़े हैं ना मैं सारे अच्छे उड़ते हैं बाज़ का तो किसी के पास सियालकोटी उड़े हैं तो ये होता है कि लोग कहते हैं कि नहीं यार टैडी रखो या कोई को कह देता यार नहीं यार कसूरी रखो नहीं ऐसा नहीं है जो भी परिंदा उठता है ना उसकी कदर हो जाती है उसके माँ बाप की कदर हो जाती है चाहे वो कसूरी है
चाहे वो टैडी है, चाहे वो चालकोटी है, कोई भी कबूतर है, नासी वाला है, पिपला वाला कबूतर है, सबकी उस वक्त अहमियत बढ़ जाती है जब उसके बच्चे अच्छे उड़ते हैं। तो फिर ये कोई नहीं पूछता कबूतर कौन सा अच्छा उड़ा है, ये पता चलता है कि फलां बच्चा, फलां का जो बच्चा इतने बजे बैठ गया उसने पंजाब की परवाज ले ली है। अच्छा मैं अक्सर मैं अपना एक आइडिया खान साहब कि कबूतरबाजी में ना मैंने देखा कि हमारे शेखुपुरा ननकाना साहब की कबूतरबाजी में लोग जो हैं वो उसकी बॉडी को तरजीह नहीं देते, इंजन को तरजीह देते हैं कबूतर के। मजी सबसे पहले आप कह लें कि तरजीह देते हैं हम ब्लड। अच्छा कि जिसका ब्लड अच्छा है ना वो अच्छा कबूतर होता है। उसके बाद स्ट्रक्चर पर आ जाते हैं कबूतर के, तो वो तो अल्लाह करीम ने सभी के अपनी अपनी जगह पे बनाए हुए हैं। और हर स्ट्रक्चर का कबूतर जो है कि हर बॉडी का कबूतर है, जो लंबे परों वाला है, छोटे परों वाला है, लंबी वाला है। वो टैडी तो वो दर्शन कराऊंगा। अच्छा टैडी तो मेरे ख्याल में वाला ही है, क्रास नहीं होगा। अच्छा क्रास में कोई भी नहीं उड़ाया जी, टैडी कोई भी नहीं साथ में से? नहीं मेरे ख्याल में टैडी कोई नहीं है, एक टैडी है अपने घर का, लेकिन उसमें भी हमने क्रास डाला होगा, वो टैडी नहीं है, प्योर है। ये देखिए माशाल्लाह, शौक कीजिए दोस्तों। ये दोस्तों शेखुपुरा से दोस्तों पंजाब चैंपियन है जनाब उस्ताद इरफान आलम साहब, उस्ताद एतजाज खान साहब, उनकी छा से इस वक्त आपके लगड़ ने जख्मी कर दिया। अच्छा जख्मी भी है ये दोस्तों, देखिए कमाल के परिंदा है इसको ना, तो ये जख्मी है, मैं इसको हाथ नहीं लगाऊंगा। 12-14 टांके इसको लगे हुए। ले दोस्तों मिठाई आ गई है, आबद गुजर साहब ले आए मिठाई, जो दोस्त हमारे साथ शेयर करना चाहे तो कर सकते हैं जी। देख सकते हैं, खा नहीं सकते वो हमारे साथ। अच्छा खान साहब इसको कुंदे का जरा शौक करवा दें। अच्छा खाने आजम जरा इधर परफॉर्मेंस भी दसो की परवाजा ने दिया। ये जी एक प्यारे में उड़ाया था 6:32 में बैठा था। अच्छा और ये पक्की फड़क के अंदर ना इसको ये लगड़ ने जख्मी कर दिया। अच्छा उड़ाया नहीं है, फिर नहीं उड़ाया, ये इसकी मोर है प्यारे की, ठीक हो गया। चार चार पर कर माशाल्लाह। ये दोस्तों देखिए, चलो बाकी नहीं जरा दूरों दूरों वीडियो बना लिए दोस्तों दिखा दिए। अच्छा पानी देता है, अच्छा अच्छा 10-15। अच्छा खाने आजम लोगों का मानना है कि साढ़े इतने लगड़ बहुत घट है। ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਦਿਖਾਇਆ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੋਨ ਸੀ ਪਿਛਲੇ ਪਿਆਰੇ ਮੈਂ 6:00 ਕੁਛ ਮਿੰਟ ਵੀ ਬੈਠੀ ਸੀ ਉਹ ਵੀ ਲਗੜ ਉਠਾ ਕੇ ਲੈ ਗਿਆ ਔਰ ਇਸ ਤੋਂ ਵੀ ਲਗੜ ਨੇ ਜ਼ਖਮੀ ਕੀਆ ਜੀ ਜੋਨ ਸੇ ਮੇਨ ਬੱਚੇ ਥੇ ਉਹ ਦੋਨੋਂ ਤੋਂ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋ ਗਏ तीन बच्चे ऊपर हैं उनका भी मैं आपको शौक करवा देता हूं। अच्छा वो भी लगड़ने पड़े? नहीं नहीं वो आज उड़ाए हुए थे ना। चलो आए फिर ऊपर चलते हैं। चौधरी भाई चौकली राग भाई चौकली जी जी आजम वाला साहब माशाल्लाह जी आज ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਬਹੁਤ ਰੌਣਕ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ। ਅੱਜ ਦੀ ਜਿੱਤ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਜੀ? ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਸ਼ਾਨ ਖਰੀਅਤ ਰੱਖੇ, ਅੱਲਾ ਰਹਿਮਤ ਕਰੇ। ਵੇਖੋ ਜੀ ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਤੇ ਫਖਰ ਹੈ, ਮੈਂ ਖੁਸ਼ੀ ਤੇ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਖੁਸ਼ੀ ਬੜੀ ਹੈ। ਫਿਰ ਮੈਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਉਸਤਾਦ ਇਰਫਾਨ ਆਲਮ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਦਿੰਦਾ ਔਰ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਹੈ ਕਿ ਜਨਾਬ ਅਲੀ ਕੇ ਇਹ ਪੰਜਾਬ ਚੈਂਪੀਅਨ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਾਬਕਾ ਪੰਜਾਬ ਚੈਂਪੀਅਨ ਸਨ ਅਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਹਾਲੀਆ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਚੈਂਪੀਅਨ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ। ਹੋ ਜੀ ਜਨਾਬ ਸ਼ਕਤੀ ਸਾਹਿਬ ਤਬੀਅਤ ਸੇ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ? ये माशाल्लाह जी सेटअप है, चेक कीजिए माशाल्लाह, शौक कीजिए
अभी अंदर जाने लगे हैं, यहाँ से आपको बच्चों का शौक करवाते हैं। यहाँ पे 200 जी, बहुत शुक्रिया जी, बेस्ट ऑफ लक जी। सुफियान अली साहब बहुत शुक्रिया, मोहम्मद कैसर साहब बहुत शुक्रिया जी, गुरलाल बुलर साहब मेरा ख्याल इंडिया से है, थोड़ी देर बाद कॉल करूँगा, आप अपना नंबर मुझे सेंड कर दीजिए। इरफान महमूद साहब, मैं जी अभी आपका सलाम कहता हूँ जी। मिर्ज़ा साहब जी बहुत शुक्रिया। ये देखिए दोस्तों, माशाल्लाह काफ़ी तादाद में इनके पास बच्चे हैं जिनकी तैयारी चल रही है माशाल्लाह। जी बहुत शुक्रिया जी। एक बच्चा ये उड़ाया जी, एक मिनट मैं थोड़ा, ये देखिए माशाल्लाह। ये बच्चा जी राणा शफीक साहब ने मोबाइल मार्केट वाले, हाँ जी हाँ जी, ये उनके घर का जी। इनके तो बच्चे माशाल्लाह फितों में बड़े अच्छे रहे हैं जी। बिल्कुल, ये बच्चा आज बैठा है 5:24 पे जी माशाल्लाह, ये शुरू से आ रहा है पहले दिन से सही माशाल्लाह। ये 200 शौकी जी, 200 आज जो 5:38 पे के 24 5:24 पे आज 200, ये जो बच्चा बैठा है कि यकीन माने कि आंधी थी आज, और पिछली फड़क पे ये बैठा था 4:45 30 किलोमीटर के हिसाब से, पर किलोमीटर के हिसाब से आज हवा थी जिसको हम आंधी भी कह सकते हैं। आंधी फड़क में ये 4:45 बैठा था, उससे पीछे ये बैठा तकरीबन 4:00 पे, और पहले दिन ये बैठा था तकरीबन 2:45 के करीब जी माशाल्लाह, अच्छे परफॉर्म हुए। ये कुंदा 200 चेक कीजिए माशाल्लाह। जी बाबा बेरक साहब, अफजाल अहमद साहब जी बहुत शुक्रिया जी, राणा शानी साहब बहुत शुक्रिया जी, पोमा गुजर साहब जी बहुत बहुत मुबारक हो जी। ये चेक कीजिए माशाल्लाह, 200 बच्चे की फ़िटनेस चेक कीजिए माशाल्लाह। अभी थोड़ी देर पहले यानी कि कह लें कोई 1-2 घंटे पहले बैठा है, तो इसकी फ़िटनेस चेक करें माशाल्लाह किस तरह फिट है। ये सारा क्रेडिट जनाब उस्ताद इरफान आलम साहब और उस्ताद एतदाद खान साहब का है कि कितनी जल्दी उन्होंने इस परिंदे को रिकवर किया है। ये देखिए सुफियान भाई, मैं ना थोड़ी देर में आपसे बात करता हूँ, अभी भी लाइव वीडियो चल रही है। ये बच्चा जी, ये भी लाख ब्लड लाइन है जी, लाख जी माशाल्लाह कमाल का कुल्ला। ये भी पहली बाजी से आ रहा है जी, पहली बाजी से आ रहा है जी, पहली बाजी से। अच्छा, इसकी क्या परफॉर्मेंस रही है? ये पहली बाजी में बैठा था 3:00 जी, और उसके बाद ये 2 बाजी जो उनसे वो 4:00 के बाद ही बैठा है जी, और आज वाली बाजी में ये बैठा है जी 1:18 पे जी, 1:18 में जी ये बैठा है। बहुत ही कमाल का माशाल्लाह। ये दोस्तों वो छत है जो मैं समझता हूँ कि पहले दिन थी 19वें नंबर पे, फिर दूसरे दिन 13वें नंबर पे, फिर उसे दिन 10वें नंबर पे, आज माशाल्लाह पंजाब में 2रे या 3रे नंबर पे है। अभी हतमी ऐलान तकरीबन 8:00 के बाद होगा, 8 तो मेरा ख्याल बजने वाले हैं। ये दो तीसरी बाजी में उड़ाई है जी, तीसरी बाजी में ये बैठी थी 3:00 पे जी। अच्छा, और आज ये बैठी है 12:00 जी, 12:00 पे जी, 12:00 पे बैठी जी, माशाल्लाह।
वालेकुम सलाम मोहम्मद शफीक साहब, कैसे हैं जी? तबीयत से ठीक है जी? ये तीन बच्चे ऊपर हैं जी, बाकी चार नीचे। बाकी चार नीचे। ये 200 शौकी जी, माशाल्लाह। अच्छा खान साहब, माशाल्लाह इतनी तादाद में बच्चे छोड़े हैं जी, जी। उड़ाने तो 7 बच्चे होते हैं जी, बिल्कुल जी। को बच्चों की तैयारी मुश्किल होती है आम कबूतरों की निस्बत? जी बिल्कुल जी, बच्चों की तैयारी बहुत मुश्किल होती है। एक तो इनको वायरस बहुत ज़्यादा जी, और दूसरा जो उनसे ये मौसम चल रहा है इसमें लगड़ बाज बैरी वगैरह ये बहुत ज़्यादा मतलब कि ना अपना हिस्सा लेके जाता है। अच्छा, यहाँ पे? हाँ जी, इस वजह से फिर ज़्यादा तादाद में छोड़ने पड़ते हैं, और जो अच्छे निकलते साथ में फिर आगे तैयारी में चलते रहते हैं। फिर तो मैं तो मेरा ख्याल है एक एक दो दो डेली के जा रहे थे आपके? जी, बिल्कुल, बिल्कुल, जो 3 बजे के बाद आता था वो उसको जनाब? जी बिल्कुल जी, इसी तरह ही है। तो ये 3-3, 4-4 बच्चे भी नहीं बैठे, और 3-3, 4-4, 5-5 बच्चे लगड़ भी उठा के लेके गया जी रोजाना के। अल्लाह अकबर, 4-4, 5-5 बच्चे? जी जी। उसके बावजूद भी मेरा ख्याल है कि फिर आपने बच्चे बहुत हमने छोड़े थे जी। बच्चे तकरीबन हमने कोई 300 या 400 के लगभग इतने बच्चे हमने छोड़े थे। सही। आगे जो आपका बैसाखा मुकाबला भी खलीफा नवीज का साहब के साथ आ रहा है? जी जी बिल्कुल जी। कैसी तैयारी चल रही है? जी अल्लाह का शुक्र है जी, निकालने शुरू किए हैं जी। हाँ जी, निकालने शुरू किए हैं जी अब। अच्छा जी, तो इंशाल्लाह अल्लाह पाक खैर करेगा जी, अच्छा मुकाबला करेंगे जी इंशाल्लाह। बिल्कुल जी, अल्लाह खैर करे इंशाल्लाह। ये 200 चेक कीजिए माशाल्लाह। ये बच्चा भी राणा साहब के घर का जी। ये वाला जी राणा शफीक साहब के घर का जी। अच्छा, पहले प्यारे में उड़ाया था लेकिन ये रात रह गया था जी। अच्छा, ये रात रह गया माशाल्लाह। ये बच्चा वजूद में भी काफी भारा है। हाँ जी जी, और ये अब भी माशाल्लाह बहुत अच्छा उड़ा है, तैयारी में है जी। अच्छा, मुकम्मल तैयारी में है जी माशाल्लाह। कल भी बड़ी तेज हवा थी, कल भी ये बैठा तकरीबन 2 बजे के करीब जी। सही, 2 बजे के करीब बैठा है जी माशाल्लाह। ये जी राणा शफीक मोबाइल मार्केट वाले हैं माशाल्लाह, बड़ी अच्छी ब्लड लाइन है उनके पास। लाल नूर वाले एक असल वाले लाखे भी हैं उनके पास, और 2-3 और ब्लड लाइन है माशाल्लाह, बड़ी अच्छी है। किसी दिन इंशाल्लाह आपको शौक भी करवाएंगे उनका, राणा शफीक मोबाइल मार्केट वाले के घर का। तो ये परिंदे हैं 200, ये बच्चा है, और ये 3 है जो बाजी में उड़े। ये भी राणा साहब के घर की, ये पट्टी पहली। अच्छा, हाँ जी, ये भी तैयारी में बड़ी अच्छी उड़ती है जी। मतलब कि अब 3 बच्चे आए हैं बाहर राणा साहब के घर के, एक ये अच्छा। पट्टी है जी, एक ये जो उनसा बाजी में उड़ रहा है जी, और एक ये पहले नंबर पे, ये तैयारी में है। अच्छा, इनमें से सबसे बच्चे माशाल्लाह सारे उड़े हैं आपके जी, जी। सबसे ज्यादा आपको परवाज किसकी अच्छी लगी है? परवाज जी सारे बच्चे माशाल्लाह ठीक है, जितने भी हम ये तैयारी में लेके आए हैं। ये बच्चा जो उनसा पहले नंबर पे आया जी, ये पहले प्यारे में रात रह गया था। अच्छा, बल्कि 4 बच्चे रात रहे थे, 4 बैठे थे। अच्छा, जिनमें से 3 सुबह आए थे, लेकिन तीनों पास हैं, लेकिन इस दफा शामिल नहीं किए बाजियों के अंदर, अभी इनका कोई पता नहीं कि रात रह जाए, ठीक है ना, इसलिए फिर ये मतलब कि नहीं उसके बाद बाजी के अंदर की। ये बांदा हुआ बच्चा। अच्छा, ये बांदा हुआ माशाल्लाह तकरीबन 2-2.5 बजे बैठ रहा है जी। बंदा हुआ जी? बंदा हुआ, कल भी ये तकरीबन 1:15 बजे बैठा जी, तेज हवा के अंदर। तेज हवा के अंदर जी, 3 पर छोड़ के इसके 4-4 बंदे हुए। सही। ये 200 बंदा हुआ बच्चा माशाल्लाह, जिसकी परफॉर्मेंस उस्ताद एतराज खान साहब बता रहे हैं, और फड़कों में सारी फड़के मतलब कि ये रात बाहर नहीं रहा। अच्छा, ना ये बच्चा राणा साहब वाला रहा। अच्छा, ना ये वाला बच्चा रहे जो उनसे दोनों रात रहे थे जी। ये फड़कों में सारी फिरते जो वो घर ही आए जी जी, लेकिन बाजी के अंदर रात रहे थे। अच्छा, बाजी के ये माशाल्लाह। अच्छा, ये सारे पट्टियां पट्टे बच्चे हैं सारे जी? परली साइड पे जो उनसे वो कुछ बड़े कबूतर हैं उसमें। अच्छा, और जो थोड़े से इसमें बच्चे हैं, और दूसरे पिंजरे में उसमें सारी बच्चियां तकरीबन जी, या बच्चे नीचे हैं जी। चले जरा उधर, ऐवें चक्कर लगाए।
अच्छा खान साहब, अगर मौसम गर्म हो जाता है, परसों की फिर तो मैं समझता हूँ कि बहुत बड़ी फिरत है, पाँच छः छतें ऐसी हैं मेरे ख्याल जो इक्वल हो चुकी हैं जी, बिल्कुल जी, जीरो जीरो पे यानी कि आ गई हैं जी जी, यानी कि समझें कि पाँच भी फिरता है, इसको हम वनडे भी कह सकते हैं, और क्या कहते हैं गोल्डन ओवर, क्या कहते हैं वो जो मैच के अंदर होता है सुपर ओवर, वो सुपर ओवर है। तो कैसा आपको अगर गर्मी हो जाती तो क्या रिजल्ट है? अल्लाह पाक खैर करेगा जी, इंशाल्लाह बच्चे बहुत अच्छे हैं जी हमारे, और अल्लाह ताला का बड़ा करम है माशाल्लाह, आज भी बड़ी अच्छी एवरेज बनी है, इंशाल्लाह कोशिश तो पूरी करेंगे जी, और इंशाल्लाह उम्मीद भी बड़ी है जी, अच्छे बच्चे उड़ेंगे इंशाल्लाह, इंशाल्लाह जी अच्छा रिजल्ट आएगा जी, इंशाल्लाह माशाल्लाह बड़ी तगड़ी छतें हैं सारी की सारी माशाल्लाह, इसी तरह सारी पंजाब के, सारे पंजाब की क्रीम है जी। हाँ जी बिल्कुल इसी तरह जी। अच्छा इधर थोड़ा सा इधर आ जाए, रोशनी आपकी तरफ है। अच्छा खाने आजम, अच्छा पंजाब में जब आप 19वें नंबर पे थे जी जी, पहले दिन जी जी, तो दिल में थोड़ा सा आया तो होगा यार के असी किथे, ऐसी कोई बात नहीं है जी, कोशिश की है जी माशाल्लाह, अल्लाह ताला का बड़ा शुक्र हुआ कि मतलब ये दुख जोन सा है वो हमें तीसरी परवाज में बहुत ज्यादा हुआ। अच्छा जी, जोन सा बच्चा बैठा नहीं है ना जी, वो बड़ा अंधेरे का मतलब कि लाइटों का बड़ा बच्चा लगा हुआ था, नजर भी नहीं था आता तो फिर भी बैठता था, उस परवाज के अंदर दुख हुआ जी कि छह बच्चों के तकरीबन 63 घंटे थे, और अगर वो बच्चा बैठता तो फिर इससे भी ज्यादा अच्छी पोजीशन होती थी। सही, बस उस बच्चे के बैठने की वजह से पीछे चले गए थे, तो लेकिन आज अल्लाह का बड़ा शुक्र है जी माशाल्लाह, सारे घर बैठे जी माशाल्लाह जी, टूना टूट गया, टूना टूट गया पहले दिन भी टूना टूट गया था, पहले दिन भी साथ ही बैठे थे। हाँ जी, और आज भी साथ बैठे हैं, दरमियान वाली दो परवाजों में एक एक कम हुआ है। नहीं एतजाज भाई, ये भी तो होता था कि माशाल्लाह यहाँ पे 85-80 प्लस जी जी चल रहे थे जी जी, आपके 58 थे जी, फर्क तो काफी था जी जी बिल्कुल इसी तरह, लेकिन आप टेस्ट रैंकिंग के साथ जैसे टेस्ट क्रिकेटर नहीं होता, टुक-टुक टेस्ट मैच ही सेंचुरी की तरफ नहीं गए आप, आप विनिंग की तरफ गए हैं बिल्कुल इसी तरह, क्योंकि बाजियां भी थी और कप भी माशाल्लाह काफी है, मतलब सारे कपों में है पंजाब के, और शेखुपुरा के ननकाना साहब के सारे कपों में है, खेलते हैं ननकाना साहब में, क्या पोजीशन चल रही है आपकी जी? ननकाना साहब में भी हम पांचवें नंबर पे थे, दो कप मतलब के ननकाना साहब के, एक हमारे चाचू हैं जी राय बशीर अहमद खान, हाँ जी उनके कप में भी पाँचवें नंबर में, और राय करार वाले कप में भी पाँचवें नंबर में, और जो उनसे शेखुपुरा के दो कप थे बल्कि तीन कप थे, एक तो आप वाला था, हाँ जी हम माशाल्लाह चौथे नंबर पे आ गए, चौथे नंबर पे, हाँ जी तीसरे दिन, और जो उनसे दूसरे दो कप हैं वो एक में चौथे नंबर पे हैं और एक में पाँचवें नंबर पे, आज देखते हैं इंशाल्लाह क्या होता है। सही है, अल्लाह खैर करे, नहीं इंशाल्लाह अच्छा रिजल्ट आएगा, आठ बज गए हैं मेरा ख्याल, फाइनल रिजल्ट है वो कमर शाह साहब हम मेरा ख्याल अभी दे देंगे। ये सारे बच्चे अंधेरे के लगे हुए हैं? नहीं ये नहीं, ये अभी नहीं है जी, उड़ाने शुरू किए हुए हैं, ये भी खान साहब की घर के जी, कोई नूर ब्रीड है जी, जिसको कहते हैं 29 नंबर जी। अच्छा जी, कोई नूर ब्रीड। अच्छा ये लाखे को देख के मुझे पिछले लाखे की परफॉर्मेंस याद आ गई, लाखा एक शामिल किया हुआ है बाद में। अच्छा हाँ जी, एक लाखा आपने दिखाया। हाँ जी लाखे का शौक है, वैसे मुझे याद आ गया, नहीं यार एक लाखा शामिल किया हुआ, वो लाखा क्या बात है, 7:52 पे जी, 7:58 अड़तालीस सेकंड जी बिल्कुल, और सारी मेहनत हमारे उस्ताद मोहतरम फकीर अहमद चीमा साहब की है जी, मैं तो इधर मेरी तरफ करें जी, मैं तो रहा हूँ घर में मसरूफ। अच्छा, मेरे तो भाई की शादी थी इस वजह से मैं मसरूफियत में रहा हूँ, लेकिन जो भी क्रेडिट है ना वो सारा फकीर भाई को जाता जी, इन्होंने सारे बच्चे मतलब की तैयारी जो भी है ना वो इन्होंने की है सारी जी। जी फकीर भाई माशाल्लाह जी बहुत अच्छी परफॉर्मेंस है, खान साहब खान साहब परफॉर्मेंस ये साड़ी कोई नहीं, भरा ने साडे वाली इकट्ठे बहने हैं, कोई ऐसी गल नहीं है, देखो ना सारे रल मिल के करते हैं, तो अल्लाह की अल्लाह का करम हो गया है, तो अल्लाह की दाद सब तो अपनी नजर सवाली करे, तो भाई जन गल ये कि
ਵੱਡੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ ਨਾਲ ਬੰਦਾ ਵੱਡਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਜਿਹਨੂੰ ਅੱਲਾ ਜੀ ਦਾ ਵੱਡਿਆਂ ਕਰੇ ਉਹੀ ਵੱਡਾ ਹੁੰਦਾ। ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ। ਅਤੇ ਮਿਹਨਤ ਸਾਰੀ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਫਿਰ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰਨ ਡਿਆ, ਮਿਹਨਤ ਸਾਰੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਨਸੀਬ ਅੱਲਾ ਜੀ ਦਾ ਕੋਲ। ਬਿਲਕੁਲ, ਜਿਹਦੇ ਕੰਮ ਕਰ ਜਾਣ। ਅਤੇ ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਆਖਣੀ ਕਿ ਮੈਂ ਮਿਹਨਤ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਰਨਾ, ਕਿ ਦੂਸਰੇ ਲੋਕ ਮਿਹਨਤ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਸਾਰੇ ਸਾਰੇ ਭਰਾਈ ਮਿਹਨਤ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਅੱਲਾ ਸਾਰੇ ਨਸੀਬ ਚੰਗੇ ਕਰੇ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਕੀਤੇ। ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ। ਹੋਰ ਮਸਲਾ ਬੜਾ ਕਾਂਟੇਦਾਰ ਤੁਹਾਡਾ ਅੱਗੋਂ ਮੁਕਾਬਲਾ ਆ ਰਿਹਾ। ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ, ਜਿਹਦੇ ਨਸੀਬਾਂ ਜੋ ਹੋਇਆ ਉਹ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮਿਹਨਤ ਆਪਣੀ ਪੂਰੀ ਕਰੋ। ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਕਰਾਂ, ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਜੋ ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਮਨਜ਼ੂਰ ਹੋਇਆ ਮਿਲੇ। ਠੀਕ। ਅੱਛਾ ਖਾਨੇ ਆਜ਼ਮ, ਤੁਹਾਡੇ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਦਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਬੜਾ ਕਾਂਟੇਦਾਰ ਚੱਲਣ ਦਿਆ ਜੀ ਜੀ, ਉਸਤਾਦ ਸਨੀ ਜੱਟ ਜਪਾਨ ਵਾਲੇ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਜੀ ਜੀ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਹੱਸਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ। ਉਹੀ ਭਾਈ ਸਾਡੇ ਜੀ, ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਸਨੀ ਭਾਈ ਮੇਰੇ ਮੋਹਤਰਮ ਬੜੇ ਭਾਈ ਹੈ ਜੀ, ਉਨਕੇ ਸਾਥ ਮੁਕਾਬਲਾ ਹੋਣਾ ਨਹੀਂ ਥਾ ਚਾਹੀਏ ਜੀ। ਬਾਕੀ ਜੇ ਸਮਝ ਲੇ, ਗਲਤੀ ਸਮਝ ਲੇ, ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਸਮਝ ਲੇ ਜੀ, ਔਰ ਬਾਕੀ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਅਭੀ ਫਿਜ਼ਾਨ ਕਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਜੀ, ਉਨਕੇ ਸਾਥ ਬਹਾਦਰ ਆਜ ਵੀ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਉਸਕਾ ਬੈਠ ਗਿਆ, ਫਿਜ਼ਾਨ ਕਾ ਜੀ ਕਰ ਗਿਆ ਜੀ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਚਾਰ ਪਰਵਾਜ਼ੋਂ ਮੇਂ ਤੀਨ ਬਹਾਦਰ ਜੀਤ ਗਿਆ ਜੀ, ਏਕ ਬਹਾਦਰ ਜੋ ਉਨਸੇ ਨਾ ਵੋ ਹਾਰਾ, ਔਰ ਐਵਰੇਜ ਮੇਂ ਵੋ ਪੀਛੇ ਹੈ ਜੀ ਕਾਫੀ, ਫਿਜ਼ਾਨ ਪਿੱਛੇ ਜੀ, ਫਿਜ਼ਾਨ ਪਿੱਛੇ। ਜੋ ਹਿੱਟ ਵਾਲਾ ਫਾਰਮੈਟ ਹੈ ਉਹ ਜੀਤ ਗਿਆ ਜੀ, ਫਿਜ਼ਾਨ ਜੀਤ ਗਿਆ। ਨਹੀਂ ਅਭੀ ਇੱਕ ਹੋਗਾ, ਔਰ ਇੱਕ ਔਰ ਹੈ, ਇੱਕ ਔਰ ਜੀ, ਸੱਤ ਬਾਜ਼ੀਆਂ ਨਹੀਂ, ਪੰਜ ਹੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਕਾ ਡਬਲ ਮੋਰ ਹੈ ਬਿਨਰ ਆਪਣਾ ਬਾਦਰ ਬਹਾਦਰ ਜੋਨ ਸਾਹਿਬ, ਉਹ ਡਬਲ ਮੋਰ ਤੇ ਤਿੰਨ ਫਾਰਮੈਟ, ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਤਿੰਨ ਫਾਰਮੈਟ ਤੇ, ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਇੱਕ ਥਾ ਟੋਟਲ ਐਵਰੇਜ, ਪੰਜ ਮਿੰਟ ਸੇ ਤਿੰਨ, ਪੰਜ ਮਿੰਟ ਸੇ ਸਿਰਫ ਟੋਟਲ ਐਵਰੇਜ ਥੀ, ਔਰ ਸਾਤ ਬਹਾਦਰ ਥਾ ਜੀ, ਬਤਾ ਕੇ ਜੀ, ਬਤਾ ਕੇ ਡਬਲ ਮੋਰ ਸਹੀ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਚਲੋ ਜੀ, ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਬੜਾ ਕਾਂਟੇਦਾਰ ਮੁਕਾਬਲਾ, ਬੜਾ ਅੱਛਾ, ਲੋਕ ਇਸ ਕੋ ਇੰਜੋਏ ਕਰੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਉਸਤਾਦ ਸਨੀ ਜੱਟ ਸਾਹਿਬ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬੜੇ ਅੱਛੇ ਪੰਜਾਬ ਚੈਂਪੀਅਨ ਉਸਤਾਦ ਹੈ। ਇਹ ਵੀ ਕੋਈ ਨੂਰ ਸੇ ਬਣਾ ਹੋਇਆ ਲੱਖ। ਅੱਛਾ, ਇਹ ਵੀ ਕੋਈ ਨੂਰ ਮੇਂ ਸੇ ਹੈ ਜੀ ਜੀ। ਕਾਲਾ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਖੜਾ, ਇਹ ਕੋਈ ਕਿਸ ਕਾ ਹੈ? ਇਹ ਆਪਣੇ ਨੀਲੇ ਜੀ, ਨੀਲੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਜੀ। ਸ਼ਕੀਲ ਬਲਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਕੋਈ ਕਰਕਾ ਜੀ, ਵਾਲਾ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀਡੀਓ ਬੰਦ ਕਰੋ, ਹੁਣ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦੇਣ ਆ ਗਏ ਹੋ। ਠੀਕ ਹੋ ਗਏ ਖਾਨੇ ਆਜ਼ਮ, ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ, ਚੱਲੇ ਚੱਲੀਏ ਤੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਲਈਏ ਦੋਸਤਾਂ ਕੋ। ਇਹ ਦੋਸਤੋ ਬੜਾ ਖੂਬਸੂਰਤ, ਬੜਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਵਿਊ ਹੈ ਜੀ। ਉਸਤਾਦ ਇਤਜ਼ਾਜ਼ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ, ਉਸਤਾਦ ਇਰਫਾਨ ਆਲਮ ਸਾਹਿਬ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਪੰਜਾਬ ਚੈਂਪੀਅਨ। ਇਹ ਦੋਸਤੋ ਰੋਸ਼ਨੀ ਅਗਰ ਆਪਕੋ ਦਿਖਾਈ ਦੇ ਤੋ ਦੂਰ ਦੂਰ ਤੱਕ ਇਸ ਛੱਤ ਕੀ ਜੋ ਹੈ ਵੋ ਰੋਸ਼ਨੀ, ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਕਿ ਵੋ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਹ ਛੱਤ ਹੈ ਦੋਸਤੋ, ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਲੁੰਡੇ ਨੂੰ ਗੱਲ ਕਰੇ ਜੀ ਦੋਸਤੋ, ਇਸੀ ਕੇ ਸਾਥ ਮੁਝੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੀਜੀਏ, ਆਪਣੀ ਦੁਆ ਮੈਂ ਯਾਦ ਰੱਖੀ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕੱਲ ਫਿਰ ਆਪਕੀ ਖਿਦਮਤ ਮੈਂ ਦੁਬਾਰਾ, ਕੱਲ ਨਹੀਂ ਪਰਸੋਂ ਆਪਕੀ ਖਿਦਮਤ ਮੈਂ ਦੁਬਾਰਾ ਲਾਈਵ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਊਂਗੇ, ਤਬ ਤੱਕ ਲਈ ਮੁਝੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੀਜੀਏ, ਅੱਲਾਹ ਹਾਫਿਜ਼।